Good evening, everyone. Good evening, Mahadik sir, Pawan sir, and every member जो भी यहाँ अटेंड कर रहे हैं। तो शुरू करने के पहले डॉक्टर सैमुअल हेमन के प्रति अपना आभार व्यक्त करते हैं। डॉक्टर एमएल सहगल सर जिन्होंने इतनी अच्छी विधा दी, इतना अच्छा मेथड हमें बताया, माइंड मेथड, जिसके कारण से आज हम लोग सभी यहाँ हैं और हम सभी ने इसका मैजिक भी देखा है, कितनी आसानी से हम लोग मेडिसिन तक पहुँचते हैं इस टेक्निक के द्वारा। और इसकी कड़ी में फिर और आगे बढ़ाते हुए जिन्होंने इसमें बहुत बड़ा योगदान दिया, जिसके कारण से आज हम लोग सब इस मुकाम पर पहुंचे हैं, इसमें डॉक्टर मोहंती सर, डॉक्टर अभय सर एंड बाकी सभी लोग हैं। और सबसे बड़ी जो है आज के जो लीजेंड हैं डॉक्टर महेश चंद्रा सर, जो इसमें जो बारीकियां हैं हमारे रुधिर की वो हमें बताते रहते हैं, जिससे हम लोग दिन पर दिन और रिफाइन होते जा रहे हैं। और आप सभी का आभार है कि प्रति संडे के दिन मैं आप लोगों से बहुत कुछ सीखता हूं, आप लोग अपना कीमती समय देकर आते हैं। तो आप सभी का भी आभार व्यक्त करते हुए मैं आज का केस शुरू करता हूं। यह केस जो है 28 साल की लड़की का है, 18 ईयर्स ओल्ड। तो ये जो है रेफर्ड की गई है। हमारे एक पेशेंट है जो बहुत पुराने पेशेंट है काफी, और बहुत सारे केसेस रेफर करते हैं। तो इसको भी उन्हीं ने कहा था कि एक बार जाके वहां पर दिखाओ। तो इसके पहले भी आए थे, इसके फैमिली के भी कुछ मेंबर्स आए थे बाद में। तो इस केस का जो है ये नहीं है मेरे पास वीडियो, इसके इसी पेशेंट का दूसरे केस का फॉलो अप है थोड़ा सा, तो वो यदि आप बाद में दिखाएंगे आपको जरूरत पड़े तो ये जो लड़की है बहुत फेयर कम्प्लेक्शन की है और बहुत स्माइलिंग फेस है इसका, हंसमुख जिसे बोलते हैं ना, जस्ट लाइक बेलाडोना आप लोग समझ लो। लेकिन कोई जरूरी नहीं कि बेलाडोना हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। तो चूंकि वीडियो नहीं है तो मुझे डायरेक्ट बताना पड़ा है किस तरह का हो सकता है। वेरी चीयरफुल गर्ल, नॉर्मली शी इज वेरी चीयरफुल। तो आते ही इसने बोला डॉक्टर मुझे खांसी हो गई है और बहुत ही ज्यादा हो रही है। तो मैंने पूछा कैसे हो गया, उसने बताया कि पता नहीं कैसे हो गया, घर पर ही थी, अचानक रात में खांसी शुरू हो गई। फिर मम्मी ने 3 दिन तक एजिथ्रॉल दिया और कफ सिरप भी दिया इसको। तो इसकी मम्मी जो थी वो एलोपैथी में किसी डॉक्टर को पूछ के उन्होंने एजिथ्रॉल चालू करवाया था और कुछ कफ सिरप वगैरह दिया था डॉक्टर ने। तो आराम तो हुआ पर ठीक नहीं हो रहा है, तो उससे क्या इसको रिलैक्स हो गया, थोड़ा सा कम आराम मिल गया, लेकिन खांसी बंद नहीं हो रही थी। तो उसने कहा कि मैं अपने चेस्ट में फील कर पा रही हूं कि आवाज सी हो रही है, सोते समय आवाज बहुत ज्यादा क्लियर सुनाई पड़ती है। तो ये जो है अपने सांसों की आवाज, जो कफ की आवाज को भी फील कर रही है, सांस सांस की जो आवाज होती है। और सबसे ज्यादा इसको ज्यादा महसूस होता है जब ये सो रही होती है, तो नींद में भी भयानक सुनाई पड़ती है। फिर भी मैं सारा काम कर रही हूँ, ऊपर से इसने जोड़ दिया कि इतनी भयानक आवाज सुनाई पड़ रही है फिर भी मैं सारा काम कर रही हूँ। तो मैंने पूछा क्या काम करने की इच्छा होती है? बोला नहीं, काम करने का मन नहीं है, पर करने से माइंड डाइवर्ट होता है। तो मैंने बोला तो क्या कोई टेंशन हो रहा है? ना, टेंशन नहीं, पर इरिटेशन हो रहा है। तो ये उसने बताया। तो बोला कि बाई नेचर जो है वह दूसरों के बारे में सोचती है, इसका जो नेचर रहा है ना कि इस इज वेरी नाइस गर्ल और हमेशा दूसरे के लिए सोचना है, दूसरे के लिए करना है। इसकी एक बहुत पक्की सहेली है जिसने मुझे रेफर किया था, उसकी जो बेटी है उसकी ये सहेली है बहुत। तो उसके घर में इस तरह से घुल मिल जाती है जैसे कि वो उसी घर की बेटी हो, कोई अंतर नहीं महसूस होता, इतना ज्यादा मिलनसार खुश मिजाज ऐसा है ये। तो गुस्सा आने से जो क्या करती है ना, ये रूम बंद करके बैठ जाती है
या फिर चिल्लाने लगते, गुस्सा बहुत है इसका। गुस्सा आने से चिल्लाना या चुपचाप रूम बंद करके बैठ जाना। फिर बाद में रोना भी आता है कि क्यों चिल्लाए। तो चिल्ला तो देगी, लेकिन बाद में से अच्छा नहीं लगता, फिर इसका अफसोस होता है कि चिल्लाना नहीं चाहिए था, बेकार में चिल्लाए। और बीमार पड़ने पर जो है ना, उसे अपने पास में कोई ना कोई तो होना ही चाहिए, विशेषकर मम्मी होनी चाहिए इसको। ठीक है। और जब तकलीफ होती है तो उसका आवाज वगैरह, शोर साउंड, ये सब अच्छा नहीं लगता, उससे इरिटेशन होता है। और जब इसे गुस्सा आता है ना, इसे समझाना पड़ता है, सारा सांत्वना देना पड़ता है, तब इसका गुस्सा ठंडा होता है। ये इसका नेचर है। तो इसको मैंने 30 पोटेंसी में दिया, डिस्टिल वाटर में 3 घंटे बाद बाद दिया था। तो सुबह दिया, शाम तक 90% बेटर हो गया। और उसके बाद दूसरे दिन आई, बोले क्या तो खांसी वासी बिल्कुल ठीक है, कोई भी खांसी नहीं है। तो बहुत छोटा सा ही केस है, और मैं समझता हूँ इजी होगा बहुत। तो बहुत ही प्यारी सी लड़की है, थोड़ी सी गोल मटोल है। हाँ, और हंसमुख भी है, और बहुत करती है दूसरों के लिए। जैसे जिसके यहाँ थे, उसके फादर को जैसे कैंसर था, इसकी जो ये थी, तो ये इस तरह से देखभाल करती थी ना, बहुत ज्यादा देखभाल करती थी, उसके लिए टेंशन करती रहती थी, कैसे होगा क्या होगा, पूछताछ करती थी, तो अक्सर वहां मिलती भी थी। तो ये सारी चीजें हैं। तो क्या लग रहा है इसमें, बताइए। आप लोगों को क्या लगा इसको, इसमें सभी ने किसको पढ़ा है, तो क्या फील आ रही है, किस सबको समझ में आ गया। हेलो। गुड इवनिंग सर। हाँ बताइए। सर ये लड़की आई है तो हम्म, एकदम हंसते हुए स्माइलिंग देते हुए आई है, बिल्कुल। तो लगा कि कॉकरोचेस टू मच है। हम्म, और हम्म, बाल भी इसके बड़े सुनहले हैं, बाल लहरा के आई है। तो क्लिनिक में बाल लहराने मतलब बाल खुले बाल मुस्कुराते हुए आना, हम्म, तो ये हम्म, फीलिंग आई कॉकरोचेस टू मच है। हम्म, और सर दूसरा इसको है कि कंसोलेशन से इसको अगर अम्लरेट होता है। तीसरा है इरिटेबिलिटी पेन हराम है। और हम्म, चौथा है सर इसको ऑक्यूपेशन अम्लरेशन है। अगर इसका माइंड डाइवर्ट कर दिए तो माइंड डाइवर्जन के क्रॉस रुब्रिक में सर ऑक्यूपेशन अम्लरेशन बहुत अच्छा। है। माइंड डाइवर्जन में रुब्रिक नहीं है सर, रुब्रिक है लेकिन सर उससे क्रॉस हाँ, में ऑक्यूपेशन ऑक्यूपेशन है। अम्लरेट। हाँ। यस यस, बहुत बढ़िया। सर और कफ आफ्टर एंगर मतलब उसको जब उसको खांसी आती है तो उसको गुस्सा आता है। हम्म, और स्माइलिंग है, माइंड स्माइलिंग उसे कहे थे। हम्म, तो अगर हम एंगर अल्टरनेटिव विद क्विक, अच्छा सर इसमें एक है कि वो एक रूब्रिक है जिसमें एंगर व्हेन इज वेरी सिक, इरिटेबिलिटी व्हेन शी इज वेरी सिक, तो उसमें सर सिंगल सीपिया है। लेकिन सर हम्म। बाकी और सर पल्सेटेला कवर कर रही है। अच्छा, पल्स और सीपिया में आप है ना। ठीक है। हाँ सर, पल्स नहीं। पल्स पूरा, पल्स तो पूरा कवर कर रही है। लेकिन सर ये है कि हम्म, अगर हम उसमें जाएंगे कि व्हेन वेरी सिक एंगर, व्हेन वेरी सिक में जाएंगे, इरिटेबिलिटी ड्यूरिंग कफ व्हेन वेरी सिक, उसमें सिंगल सीपिया हम्म, पड़ी हुई है। तो हम्म, सर ये दोनों आसपास चल रही हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया।
जी सर, थैंक यू सर। बाकी सर आप बताएंगे, आपसे ज्यादा सीखेंगे। नहीं ठीक है, लेकिन आपने अच्छा सोचा, ये मेडिसिन आनी चाहिए दिमाग में। और कोई बताएंगे? हेलो सर, गुड इवनिंग सर। हाँ गुड इवनिंग, कैसे हैं बताइए। हाँ सर। जी सर, इसमें तो ये बहुत ही एक दूसरे से ही घुल मिल जाती है। तो घुलने मिलने वाला तो एफेबिलिटी होता है, लेकिन यहाँ पे एफेक्शनेटली है सर। और वो मदर से जब सिक होती है तो मदर से बहुत ज्यादा अटैच्ड हो जाती है। कंपनी चाहिए और स्पेशली मदर का ज्यादा उसे नीड होता है। तो जनरल रूब्रिक लिए सर, ये पार्टिकुलर इस कंडीशन के लिए तो नहीं ले पाए हैं। चिल्ड्रेन क्लिंगिंग, चिल्ड्रेन इन मदर चाइल्ड क्लिंग टू, और वो दूसरे को मदद करती है, जो भी सेवा केयर वगैरह करती है। तो बेनोवोलेंस लिए सर। और गुस्से के समय ये चिल्लाती है, या अकेले रूम में चली जाती है, तो श्रीकिंग एंगर इन। उसके बाद फिर इसे नॉइज से बहुत ज्यादा इरिटेशन होता है सर, इरिटेबिलिटी नॉइज फ्रॉम। और ऑक्यूपेशन एमुलरेशन, वो किसी चीज में अपने आप को इन्वॉल्व कर देती है तो उसे थोड़ा अच्छा महसूस होता है। तो ये सर, तो हमारे समझ से, और उसका गेस्चर वगैरह, वो लुक वाइज अगर जो ये चीज देखते हैं तो बहुत ही अच्छे ढंग से ये चीज थी। तो हम वेनिला, हमारे चार्ट में आ रहा है सर, वेनिला समझ रहे हैं। ठीक है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लिया थैंक आपने। यू सर। बहुत सारे थैंक यू। रूब्रिक्स बहुत अच्छे हैं, तो अच्छा बताया आपने। तो सर नमस्ते। हाँ नमस्ते नमस्ते। जैसा उसका आपने बताया अपीयरेंस और बात करने का और चीयरफुल और मम्मी को चाहिए, तो फास्फोरस की फील आ रही है एक। फास्फोरस की, हाँ जी, और देखती हूँ सर। चलिए देखते हैं फिर। एक मिनट, फास्फोरस में और क्या लगा आपको? सर एक तो चीयरफुल लगा, और उसका जैसा आपने अपीयरेंस बताया लुक, और मान जाती है गुस्सा होने पे, वो भी एक। और मम्मी चाहिए, हेल्ड डिजायर टू बी हेल्ड, बीमार होने पे, ऐसा कह सकते हैं। पता नहीं रूब्रिक कैसा है, ये थॉट एक आया है। चलिए बहुत बढ़िया, आपने बहुत अच्छा सोचा है। हाँ और कोई बताएंगे? पल्सेटला भी नजदीक चल रहा है सर। पल्सेटला में एक चीज आप बताए थे कि वो श्रीकिंग एंगर के समय श्रीक करता है, तो पल्सेटला का इंडिकेशन थोड़ा सा और प्रोमिनेंट हो जाता है, और कुछ कुछ रूब्रिक्स भी अच्छा कवर कर रहा है। तो एक बार पल्सेटला, लेकिन हमारा मेडिसिन वेनिला ही है सर, फिर सीखेंगे आज सर। बहुत बढ़िया। और कोई बताएंगे? हेलो। हाँ सर, गुड इवनिंग। गुड इवनिंग। हाँ सर, सबका वेनिला आ रहा है, कुछ का पल्सटीला आ रहा है, लेकिन ऐसे केस यदि देखा जाए, पढ़ा जाए, तो ऐसे तो देखने में पल्सटीला है सर, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि आप उसको पल्सटीला दिए होंगे, क्योंकि आपके आपके केस में कुछ तो वो होता है कि थोड़ा सा अलग से सोचना पड़ता है। नहीं ये तो बहुत सिंपल केस है, लेकिन हो सकता है आपकी बात सही भी हो। जी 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 जी। इसको अलग है, और तभी मैंने डाला इसको कि हाँ ये हाँ थोड़ा अलग सेड है।
उसका वीडियो मैंने दिखाया होता तो आपको लगता है बेलेडोना है। जी जी फॉस्फोरस भी मैम ने बहुत अच्छा पकड़ा है, अच्छा बोला है। जी जी वैनिला भी बहुत अच्छा शेड आ रहा है, तो ये बहुत आसपास चलती है। चलिए, बहुत अच्छा। तो आपकी क्या आ रही है बताइए आप। वही है कि मैं जो सोच रहा हूँ सर, वो तो एंजाइटी डार्क लिया, और ये क्लिंगिंग चिल्ड्रन मदर चाइल्ड क्लिंग टू द, मतलब कि जब ये बीमार पड़ती है तो कोई न कोई चाहिए। हाँ, इसको बड़ा रूब्रिक आपने लिया, ये बहुत अच्छा किया। इसमें जहां इसको ये करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। हाँ हाँ हाँ। क्लीनिंग चिल्ड्रन बहुत पक्का रूब्रिक है। अब एक चीज और बताया कि हम्म, कि भाई इतना दिक्कत है फिर भी क्या कर रही है कि मैं तो काम करती हूँ इतना दिक्कत में भी, है ना? हम्म, तो मन नहीं है फिर भी करती है, तो कंट्राडिक्टरी एक्शन आर कंट्राडिक्टिव टू इंटेंशन, हम्म, है ना? अब केयरफुल आप बोले कि दूसरों को चिंता वगैरह भी करती है, और साथ में केयर ख्याल भी करती है, घुल मिल जाती है। और दर्द के समय में ये थोड़ा सा चिड़चिड़ापन मूड हो जाता है। और नहीं, एक इसका जो चीज, काम करती है, थोड़ा सा आपको करेक्ट कर दो कि जो काम करती इसीलिए काम करती है कि मन उसका बढ़ जाता है। बढ़ना ये आलसी है, मस्त लड़की है, ठीक है। लेकिन काम करने से क्या होता है कि इसकी खांसी थोड़ी सी कम रहती है, बोल के ये काम करती है, निधि काम भी नहीं करती। अच्छा काम भी नहीं करती। हाँ, तो मैंने ऐसे करती है, ऐसा नहीं कि अब मान लीजिए दूसरों के घर में जाके जो केयर कर रहा था, ऐसा भी नहीं बोल सकते करती नहीं है। लेकिन यूजुअली ये जरूरी होता है तभी करती है। और वैसे भी बहुत हाई सोसाइटी से बिलोंग करती है, तो इन लोगों को काम करना कम ही पड़ता है, नौकर चाकर काफी रहते हैं, तो इनका काम भी वैसे ही थोड़ा बहुत ही होता है, कोई खास बात नहीं है। जी सर, तो उस हिसाब से इतना अफेक्शनेट है, लविंग केयरिंग है यस, देखने में कि चलो आके तुरंत एक्सट्रोवर्टेड टाइप के बोलने लगी, तो सर ज्यादातर तो फास्फोरस पे ही जाता है, क्योंकि यस, पल्सर होती तो पीटीज वाला फीलिंग ज्यादा होता है, बेचारे को ये क्या हो गया, है ना? यस, यस, यस सर, तो थोड़ा वो पल्सर टीला छुई मुई सा वो रहती है कि अरे आई है, और उसको नरेट भी करती है तो थोड़ा अलग ढंग से कि डॉक्टर साहब मेरे ऊपर दया करो, देखो ना क्या हो गया, और इतने दिन दवा खाई है उससे ठीक भी नहीं हुआ। तो मेरा भी सर ज्यादातर तो फास्फोरस की तरफ ही जा रहा है। चलिए बहुत बढ़िया, अच्छा है फास्फोरस। हेलो। हाँ, हेलो। हाँ, बोलिए। सर ये डाइवर्ट करने के लिए ही बिजी हो रही है अपने आप को, क्योंकि उसको डाइवर्ट करने से रिलीफ मिलता है। तो यस, ऑक्यूपेशन एमेलियोरेशन, और यस, जब भी तकलीफ होती है तो माँ को हमेशा पास रखती, तो क्लिंगिंग चिल्ड्रन इन मदर, चाइल्ड क्लिंग्स टू मदर, और हाँ, तकलीफ के ये जो साथ रूब्रिक है ना, चीखती चिल्लाती है तो शीकिंग लेकिन पेन चिल्ड्रन विद। तक रखिए। मदर मदर जो है इस केस में एक ट्रैप हो जाएगा, क्योंकि उसमें बोल जरूर रही है, लेकिन थोड़ा बड़े रूब्रिक में चलेंगे तो ठीक है, लेकिन चिल्ड्रन तक रखिए उसको। जी जी जी, ठीक है ठीक है। इसको हटा दो। जी जी। हाँ, अ, दो मेडिसिन तक आ रहा था सर मेरा, तो आर्सेनिक और दूसरा सीपिया। आर्सेनिक एंड सीपिया, ठीक है। जी जी, थैंक यू सर। हम्म, हाँ, और कोई बताएंगे? सर ऑक्यूपेशन एमुलेशन में फास्फोरस नहीं है सर, मैंने इस बात पे ध्यान ही नहीं दिया था। अच्छा, ऑक्यूपेशन ऑक्यूपेशन एमुलेशन एमएल में में नहीं फास्फोरस है है? फास्फोरस, नहीं है। अच्छा अच्छा, मैं इसका एक बार मतलब ये चेक कर, फास्फोरस नहीं है। डाल दिया गया है कि नहीं, डाल दिया गया है कि मैं एक बार हाँ, चेक इसका कर लूँ। मतलब नहीं सर, नहीं सिंथेसिस में नहीं है सर। उस तो कंप्लीट डायनेमिक्स में हो, लेकिन सिंथेसिस में नहीं है सर। सिंथेसिस में नहीं है ना? नहीं सर। अच्छा, ये कभी कभी नाम दिखाता है मेडिसिन का, कभी कभी नहीं दिखाता है, पता नहीं इसको क्या हो जाता है।
KLMN, हाँ फॉस्फोरस नहीं है ऑक्यूपेशन एमएल में, सिंथेसिस में नहीं है, हमारे एडोनिस में तो नहीं है। जबकि काकोटिस 2 में फास्फोरस है सर। काकोटिस में फास्फोरस है। और बताइए, लेकिन चलो एक मेडिसिन बता देता हूं आपको। नॉर्मली इसको फास्फोरस लगता है, बेसिकली इसको फास्फोरस बहुत अच्छा काम करता है। उसका एक फॉलोअप है, बाद में दिखाएंगे आपको। लेकिन इस बार लेकिन मेडिसिन वो दूसरी लगी में नहीं है, इसलिए बाकी का सोच रहे भाई। तो इस बार इसकी मेडिसिन दूसरी लगी है, और जस्ट 2 ही रूब्रिक में मेडिसिन आ गई थी, जिसमें से एक रूब्रिक ऑक्यूपेशन एमएल है। और ये मेडिसिन शायद मैंने पहली बार इसी में यूज की थी, मोस्ट प्रोबेबली, जहां तक मुझे याद आ जाता है, या उसके बाद भी किया होगा तो बहुत रेयर किया होगा किसी केस में। और क्या लग रहा है बताइए। आने के बाद वो रूम में जाके बैठी, तो एंगर टेसिटन ले सकते हैं क्या इसके साथ? एंगर विद टेसिटन खाने का, हाँ, बंद करके बैठ जाती है ना, सोच सकते हैं। टेसिटन ही हो गया ना, किसी से बात नहीं करना है मुझे। हाँ, उसमें दिख तो रहा है इसमें कि बात नहीं करती है। हाँ, लेकिन उसमें है कि नहीं, टैसिटर्निटी में है। ऑक्यूपेशन नंबर 8 में और एंगर टैसिटर्न में नहीं है, लेकिन टैसिटर्न में तो है। सर ऑक्यूपेशन नंबर 8 में और क्लिंगिंग इन चिल्ड्रन दोनों में फास्फोरस है। ऑक्यूपेशन एमएल में है क्या? अच्छा, उसमें होगा कंप्लीट डायनामिक में? नहीं सर, सिंथेसिस में, इसमें ऑक्यूपेशन नंबर 8 में नहीं सर। ये फास्फोरस हमने मना कर दिया ना सर, कि फास्फोरस है नहीं। पल्स, हाँ, पल्स दोनों में है सर। पल्स जो है उसमें क्लिंगिंग इन चिल्ड्रन में भी है। आपने 2 रूब्रिक फिक्स किए हैं, क्लिंगिंग इन चिल्ड्रन और ऑक्यूपेशन नंबर 8, दोनों सर बहुत बड़े रूब्रिक हैं। हाँ, दोनों बहुत इसमें 100-150 दवाएं इसमें है सर। वैसे बाय नेचर वो लेजी है ना सर, जब से कप हुआ है तब से काम कर रही है, वैसा लेजी है ना वो। नहीं, उसको क्या बोलेंगे ना, वो बोलती है लेकिन टाइम पे काम नहीं करती है, ऐसा बोला ना सर आपने। हाँ, उसने बोला उसने, लेकिन एक बिल तो स्पॉन्जिया का भी आता है सर। यस, कि बहुत ज्यादा लेजी भी मुझे नहीं लगी, हालांकि वो बोल जरूर रही है, लेकिन क्या है ना, जैसे अब आना जाना, जैसे उसके फ्रेंड्स के पिताजी बहुत बीमार थे, तो सारा कुछ संभालना, मैंने जिम्मेदारी भी उसने अच्छी खासी ले रखी थी वहां पर, तो बहुत ही प्यारी सी है। और ये भी है, तो ऐसा नहीं कि जैसे एकदम से लेजी ही हो। हाँ, लेकिन बहुत ज्यादा उसको बोले कि उसको ज्यादा काम वाम करना अच्छा नहीं लगता। पढ़ने वढ़ने में रहते हैं आजकल के बच्चे, ऐसे भी पढ़ाई ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, तो काम में लगते भी कम है, तो इसको हम लोग बहुत ज्यादा तवज्जो नहीं देंगे। सबसे ज्यादा देखना पड़ेगा खांसी के समय क्या करती है, दैट इज इंपॉर्टेंट। तो सर ये एंगर अल्टरनेटिव विद क्विक रिपेटेंस में स्पॉन्जिया है, स्पॉन्जिया जाएगी सर, क्योंकि उसको गुस्से के बाद तुरंत तो रोना आता है या पश्चाताप होता है, खांसी के दौरान ही इसको ऐसा होता है। अच्छा, हाँ, गुस्सा आने से बैठ जाती है ना, फिर बाद में अफसोस होता है। जी सर, हाँ, फिर रोती है, पछतावा होता है, तो एंगर अल्टरनेटिव विद क्विक रिपेटेंस में स्पॉन्जिया है सर। हाँ, लेकिन क्विक रिपेंडेंस इसका नहीं होता है। इसने क्या बताया ना गुस्से वाले मैटर में, एक
मेरा कर्सर खो जाता है बीच बीच में कि इसके जो वर्जन थे ना, नॉर्मली आप उसको थोड़ा सा ठीक से दोबारा पढ़ता हूँ इसको, कि बाई नेचर क्या है कि ये दूसरों के बारे में बहुत ज्यादा सोचती है, गुस्सा आने से रूम बंद करके बैठ जाती है या फिर चिल्लाने लगती है। बाद में इसको रोना भी आता है कि क्यों चिल्लाया। मैंने इसका नेचर क्या है ना, उसको लगता है यार मैंने गलती की या मुझे ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए था, ये सब थोड़ी सी बात आती है। लेकिन वो बाद में आता है, शुरू में नहीं आता। उस समय तो चिल्ला लेती है। जब दिमाग ठंडा होता है ना, उसके बाद ये इसका सिनेरियो है कि जब आपने सोचा चिल्लाना नहीं चाहिए था, गलत चिल्लाया। ठीक है, तो ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इस केस में। हमारे दूसरी जो रेमेडी है, दूसरे सिम्टम्स के हिसाब से हम जाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें देखा जाए तो फिर बहुत सारे हमारे ऐसे चीजें हैं जो ट्रैक कर सकते हैं केस को। तो ड्यूरिंग इलनेस जो कर रहे हैं ना, एक्यूट केस है तो हम एक्यूट पर भी ज्यादा ध्यान देंगे, उसके साथ मैच करेंगे। क्रॉनिक केस में हम लोग सारा जैसे देखते हैं, एक्यूट केस में कई बार हमें जस्ट क्रॉनिक के हिसाब से इसकी फास्फोरस रेमेडी है, बहुत अच्छा काम करती है इसको फास्फोरस हमेशा। लेकिन इस बार जो है फास्फोरस ने काम नहीं किया, इरिडियम ने, तो इस मेडिसिन ने काम किया। और केस को एक बार और केस को बता देते। एक बार और बता दें? ठीक है, मैं एक बार और पढ़ देता हूं। वैसे उसका रिटर्न वर्जन डाला हुआ है आपका ग्रुप में। ओके सर, मैं देख लेती हूँ। हाँ, वहां एक बार देखिए, छोटा सा ही केस है, बहुत 2 मिनट का केस है मुश्किल से। रेमेडी अभी तक आई नहीं है, लेकिन जो मैंने फास्फोरस बोला है, वास्तव में फास्फोरस बहुत करीब चलता है। वेनिला के भी ये बहुत आसपास चल रहा है, ये दोनों रेमेडी बहुत पास पास चल रही है। तो देखो, अगर केयरफुल ऑफ रिलेटिव्स अबाउट ऑक्यूपेशन एम्यूलरेशन, सिंपैथेटिक और टेस्टन लिया ना, तो पल्सेटिला, वेनिला, लैक्टिकम वल्गैरिस आती है 4 रेमेडी। आप सबको ना बोल रहे थे, फिर लैकेसिस पे आ जाती है मुझे। अब तुक्का लगाना चालू हो गया, देखो सर, अंदाज लगाना चालू हो गया, दिमाग चलना बंद हो गया। नहीं, बात ऐसे रूब्रिक से गया है ना ये। चलिए, रेयर रेमेडी में आती है। चलिए और बता देता हूं आपको कि बहुत कॉमन रेमेडी नहीं है। मैंने बताया ना कि मैं शायद पहली बार इस रेमेडी को इस केस में यूज किया, मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है पहले भी किया, उतना याद नहीं है। लेकिन खांसी जैसे केस में और एक्यूट केस में ये पहला प्रिस्क्रिप्शन है मेरा इस रेमेडी का। सर क्रोकस तो नहीं है? क्रोकस तो बहुत यूज किया मैंने। जहां भी कोई बोलता था ना पहले कि गुस्सा आने से एकदम 10 दिन 15 दिन तक, महीने भर तक बात नहीं करता है, इवन 6 महीने बात नहीं करता है, मैं सीधा क्रोकस देता था, बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलता था हर केस में। अभी तो बहुत सारी रेमेडीज हैं, और उस समय क्या है, होम्योपैथ में थी, तो वहां पर 2 रूब्रिक थे। एक तो टॉक इंडिस्पोज टू एंगर ड्यूरिंग, और एक टैसिटर्निटी एंगर ड्यूरिंग में क्रोकस नहीं है, उसमें पड़ा हुआ है। आपको जो होम्योपैथ जिन्होंने किया है पहले का, उसमें मिला। तो उसने मेरे को काफी केस उससे निकाले मैंने, उसे एक रूब्रिक पर। और ये भी खुशनुमा भी होती है ना, सिटी बजाना, वाइवेशियस रेमेडी होती है क्रोकस भी। तो यहां से निकलता था मेरा बहुत। मेरे ऐसे केस मिले हैं क्रोकस के, जिसमें एक माँ, हस्बैंड गुजर गया है, उसकी 3 या 4 बच्चियां थी, और 6 महीने साल भर से करीब करीब उसका बोलचाल बंद था। एक ही घर में रहते थे और फिर भी बात नहीं की। कुछ मन में लग गया तो लग गया।
इतना लंबा तक चलता है क्रॉकस का, मैंने एक हिस्टेरिकल रेमेडी है एकदम बहुत ज्यादा। तो इसको मैं क्रॉकस नहीं दिया था। चलिए मैं इसको डिस्क्लोज करूं या थोड़ा सा और सोचेंगे? थोड़ा और सोचे, अपने पास अभी 15 मिनट टाइम है। मैंने 5 मिनट और सोचते हैं। गुड इवनिंग सर। हाँ हाँ बोलिए। सर जैसा आपने बोला ना कि सिचुएशन के हिसाब से लेने का, तो उस वक्त कफ में इरिटेबिलिटी जैसा तो बता रही है कि इरिटेबल होती है, नॉइज में, कफ में, ऑक्यूपेशन रिवर्सल। सर ये 3 लेने पे सर इरिडियम मेट आती है और स्पोंगिया नहीं है। इरिडियम मेट आ रही है। इरिटेबिलिटी कफ में सर, इरिटेबिलिटी कफ प्रॉब्लम में सर इरिडियम मेट ही आ रहा है। यस, ऑक्यूपेशन के साथ। ये बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो कॉन्ग्रेचुलेशन, ये इरिडियम मेटालिकम ही है। बहुत अच्छा पकड़ा। कि एक्यूट केस में क्या करता है ना, हम लोगों को हमेशा देखना चाहिए कि उस समय ड्यूरिंग प्रॉब्लम क्या है, उस समय बहुत ज्यादा यदि हम लेते हैं तो कई बार फंस जाते हैं, फिर मेडिसिन चेंज हो जाती है। तो जैसे बताया ना कि उसमें जो 2 चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, एक तो इरिटेबिलिटी कफ ड्यूरिंग एंड ऑक्यूपेशन एमएल। उस समय इस दोनों को लेने से ही जो है 1 मिनट को डाल दूं, अभी भी 2 ही बचती है ना, और ज्यादा आ रही है। अभी इसमें रूब्रिक को थोड़ा चेंज कर दिया इन्होंने, इरिटेबिलिटी कफ विथ इरिटेबिलिटी कर दिया है। उस समय ऐसा नहीं था, तो उस समय लेने से ही केवल 2 ही मेडिसिन आ रही थी, इरिटेबिलिटी फ्रॉम कफ, ऐसे रूब्रिक को कर दिया है, अभी हम लोग पढ़ेंगे। तो इसको इरिडियम मेटालिकम ही दिया था, जिसमें एक तो उसका आवाज भी सुनाई पड़ रही है, शी वाज सो मच अवेयर ऑफ द बॉडी नॉइज जो भी चल रहा है, कि वो भी चलता, अवेयरनेस हाइटेंड भी इसको ले सकता है मेटाफोरिकली। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। करीब में इसके चल रही थी हेलिएक्टस लिकोसेफेलस, अभी उस समय तो उसी में आ गई थी। एंजाइटी अदर्स फॉर है, ऑक्यूपेशन एमएल है, एक्सटेसी है, टेसिट्रॉन है। तो ये सारी चीजें हैं, और अपने काम करने का मन नहीं है फिर भी वो करती है, कुछ चीजों में है ना, ये भी है उसका। एंड कंपनी एमएल, डिजायर फॉर कंपनी, इसको उस समय कोई ना कोई चाहिए, विशेषकर माँ चाहिए, यानी कोई भी चलेगा, माँ हो तो और अच्छा है। ठीक है, तो माँ क्या करती है ना, माँ क्या करती है, कि माँ जितना केयर कर सकती है ना, उतना कोई नहीं करता है यूजुअली। इसको माँ की कंपनी ज्यादा पसंद है, यार माँ नहीं हो तो कोई भी चलेगा इसको। तो और एक जो रूब्रिक इसमें, 1 मिनट, मेन रूब्रिक मैंने 2 ही लिया था, इरिटेबिलिटी, इरिटेशन कफ फ्रॉम एंड ऑक्यूपेशन एमएल। तो अगर रूब्रिक में बाकी सब आते हैं, तो इसको इरिडियम मेटालिकम का मैंने 30 दिया था, और उसी में वो जैसे सुबह दिया मैंने, तो शाम तक बोले कि 90% ठीक हो गया, दूसरे दिन बिल्कुल कंप्लीटली ठीक हो गई थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी उसको। तो यही केस था, जबकि ये रेमेडी कैरेस्ट अवर्जन में भी मिलती है शायद, है ना। देखा जाए तो कैरेस्टिंग अवर्जन की रेमेडी, कैरेस्ट बिंग अवर्जन 2 में है,
लेकिन कंपनी डिजायर में भी है। जब अकेली रहती है तो उसको अच्छा नहीं लगता, उसकी प्रॉब्लम बढ़ती है। इसको एमएल कंपनी में मिलता है, इसलिए उसको कंपनी चाहिए होती है, नॉइज नहीं चाहिए इसको। तो नॉइज एवर्जन में है, तो इरिटेशन, इरिटेबिलिटी, नॉइज फ्रॉम, इरिटेबिलिटी, कफ ड्यूरिंग, अफेक्शनेट है बहुत ज्यादा, स्ट्रिकिंग इन एंगर, वहां भी ये रेमेडी पड़ी है, गुस्से में चिल्लाती भी है, एंड क्लिंगिंग टू चिल्ड्रन में भी है। तो ये सारे रूब्रिक्स लेकर जो है हम इसको इरिडियम सोच सकते हैं। मेरे तो 2 में आ गई थी, बाकी सारे रूब्रिक्स भी लगेंगे। गुस्से में चिल्लाती बहुत है, लेकिन बाद में इसको जब होता है ना कि बोले बेकार में चिल्लाए, तब इसे बहुत खराब लगता है कि चिल्लाया मैंने। ठीक है, इसका कोई सपोर्टिंग रूब्रिक इसमें मुझे नहीं मिला, लेकिन बाई नेचर जो है ये बहुत ज्यादा अफेक्शनेट है और एकदम हंसते गाते खेलने कूदने वाली बच्ची जैसी लगती है एकदम। मैंने पता ना पूरा बेलडोना जैसा एकदम लग रहा था, और हेयर्स वगैरह, स्टाइल वगैरह बहुत कॉकटिस वाली भी कंडीशन दिख रही थी इसमें, जबकि कॉकटिस में ये डाला हुआ नहीं है। लेकिन सोच सकते हैं इस तरह के ये में आएगी दिमाग में। तो इसमें क्या होता है, एक्यूट केस में यदि हम इन सारे चीजों को बहुत ज्यादा पकड़ेंगे तो कई बार मिसलीड करती है। तो उसमें क्या करें, जो सबसे पक्का रूब्रिक है उस समय का उससे ज्यादा लेना है। तो वो मुझे लगा था सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट लगा था उस समय लेना, वह एक तो इरिटेबिलिटी, कफ ड्यूरिंग, दूसरा है कंपनी डिजायर, तीसरा ऑक्यूपेशन एमएल। ऑक्यूपेशन एमएल एकदम पक्का रूब्रिक था जिसको छोड़ ही नहीं सकते थे हम लोग, है ना, कि वो उसने डायरेक्ट बताया था कि किसी काम में बिजी होने से आराम मिलता है। तो मैंने उस रूब्रिक को ये किया, सबसे पहला जो था कि ऑक्यूपेशन एमएल एकदम पक्का रूब्रिक था, इसको नहीं छोड़ सकते थे, एंड इरिटेबिलिटी, कफ ड्यूरिंग को नहीं छोड़ सकते थे। तो इन दोनों को लेने से ही इरिडियम मेटालिकम आ गई थी। तो अब इसमें किसी का कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है? फॉस्फोरस जो है इसकी रेमेडी है, इसका मैं देखता हूँ बाद में दिखा सकता हूँ कि नहीं। तो यूजुअली इसको फॉस्फोरस बहुत ज्यादा लगता है। तो जिन्होंने भी फॉस्फोरस पकड़ा है या वेनिला तक भी जो पहुंचे हैं ना, सैलेस जी के रूब्रिक ऑलमोस्ट सारे सही थे। मोस्टली बेनोवैलेंस में नहीं है, बाकी अफेक्शनेट बताया था उन्होंने, श्रिकिंग एंगर बताया था, इरिटेबिलिटी, नॉइज फ्रॉम बताया था, ऑक्यूपेशन, चारों रूब्रिक में इरिडियम मेटालिकम पड़ी हुई है। बेनोवैलेंस से रेमेडी बदल गई। आपके जो रूब्रिक्स बहुत सही थे, सबके रूब्रिक्स और भी अच्छे थे, इसमें बाकी चीजें भी दिख रही थी बहुत क्लोज, लेकिन वो जो 2 चीजें थी, ऑक्यूपेशन एमएल, उसमें फॉस्फोरस शायद अभी भी नहीं है। किसी ने बताया था फॉस्फोरस है क्या, मोबाइल रेपर्टरी में देख लीजिए, बहुत सारी रेमेडी जो है मोबाइल रेपर्टरी में है, लेकिन एडोनिस ने गायब कर दिया है। फ्री वालों को ज्यादा तोहफा है। तो दिस वाज द केस। और किसी को भी पूछना है इसमें? सर क्लिंगिंग चिल्ड्रन में नहीं है सर इरिडियम। क्लिंगिंग टू चिल्ड्रन, हाँ क्लिंगिंग टू चिल्ड्रन में है, मदर्स में नहीं है। मदर्स यदि हम लेते हैं तो रेमेडी बदल जाएगी। नहीं सर, चिल्ड्रन में भी नहीं है सर, इरिडियम नहीं है, क्लिंगिंग इन चिल्ड्रन में नहीं है सर। हाँ है, डाल दीजिए उसमें, वो एक बार इसमें देख लीजिए ना, दोनों में ही है, उसमें भी मिलेगी और उसमें भी मिलनी चाहिए। सर यही तो कंफ्यूज हो गया मैं, आपने कहा क्लिंगिंग है तो क्लिंगिंग को मैंने रखा था ऑक्यूपेशन एमएल को, तो उसमें सर वही इरिडियम नहीं आएगा। आप एक बार उसमें देखिए क्या नाम है, कंप्लीट डायनामिक में, उसमें सर होगा, वो मेरे पास नहीं है, मोबाइल में नहीं है। अच्छा, हाँ हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, हाँ उस कारण से बहुत सारे गड़बड़ हो जाते हैं अभी, कि अलग अलग रेपर्टरी में अलग अलग होते हैं, तो कहीं किसी में कुछ मिलता है, किसी में कुछ मिलता है, तो इसीलिए वैनिला है, स्प्राम है, बोरेक्स है, सब है, लेकिन इरिडियम मेटालिकम नहीं है। क्लिंगिंग में, अच्छा हाँ, इसमें खाली क्लिंगिंग फर्नीचर दिया हुआ है, कंप्लीट में, सॉरी कंप्लीट, इसमें जो है ना क्लिंगिंग टू पर्सन एंड फर्नीचर दिया गया है, क्लिंग चिल्ड्रन नहीं है, ये कंप्लीट डायनामिक में है। यस, सही बोल रहे हैं आप। तो उसलिए आपका वहां निकल गया, मिस हो गया। ठीक, इसलिए हम लोगों को, मैंने हर तरह की रेपर्टरी, विशेषकर माइंड सिम्टम यदि कर रहे हैं ना, तो सारी रेपर्टरी को बहुत अच्छे से जानना बहुत जरूरी है, और पूरा एडवांस रखना बहुत जरूरी है, जो मैं फील कर रहा हूँ। सर नमस्ते। हाँ नमस्ते।
सर माइंड हेल्थ डिजायर टू हेल्थ में है। हेल्थ डिजायर टू हेल्थ में है। तो ये सारी चीजें जो है सभी रेपर्टरी को हम लोग को थोड़ा सा जानना बहुत जरूरी है, नहीं तो हम लोग बहुत सारे रेमेडी मिस कर जाते हैं, और जितना एडवांस रखेंगे हम लोग ज्यादा कर पाएंगे इसमें, क्योंकि अभी भी पूरी फील्ड के हिसाब से मेडिसिन पकड़ना हम लोगों को उतना नहीं आ पाया है, तो कई बार हम लोग रिपोर्ट के हिसाब से ही पकड़ते हैं। ठीक है, तो इसमें स्पॉन्जिया भी बहुत करीब करीब चल रही थी, किसी ने बताया ना, स्पॉन्जिया बहुत वास्तव में बहुत करीब थी, और इस कारण से जो है रेमेडी के मिस होने के चांसेस कि स्लीकिंग एंगर वगैरह भी देते हैं तो वहां से स्पॉन्जिया आ सकती है। तो ये बहुत क्लोज चल रही थी, वास्तव में बहुत ज्यादा क्लोज थी, और इसकी नींद कितनी पतली है ना, सोते समय भी इसको आवाज सुनाई पड़ती है। तो एक बहुत अच्छी रूब्रिक है ना, अनकॉन्शियस विद अवेयरनेस ऑफ द सराउंडिंग। एक रूब्रिक देखिए इरिडियम मेटालिकम की, कि नींद जो है ना उसमें हम लोग अनकॉन्शियस कंडीशन में रहते हैं, फिर भी उसको जो है आसपास क्या चल रहा है ना इसका मालूम रहता है। और सबसे बड़ी बात है कि जब तकलीफ होती है उस समय जो क्या करना चाहते हैं, दैट वाज वेरी इंपॉर्टेंट। सर इसमें भी है क्लिंगिंग पर्सन्स और फर्नीचर 2 है। हाँ, 3% फर्नीचर में पड़ी हुई है, फर्नीचर 2। हाँ, लेकिन क्योंकि चिल्ड्रन जो है वो कंप्लीट डायनामिक में दिया हुआ है। सर अनकॉन्शियसनेस अवेयरनेस ऑफ सराउंडिंग विथ में तो कोकुलस दिख रहा है सर, एरिड भी है क्या? एक बार देख लेता हूं मैंने लिखा है तो कहीं से तो लिखा होगा, हो सकता है गलत हो सकता है। इसे आपने किसमें देखा? हमारे पास ओल्ड पर्सन वो है सर, सिंथेसिस का ही है। अच्छा, अनकॉन्शियस कंप्लीट डायनामिक में तो है ही नहीं, एक बार मैं देख लेता हूँ, हो सकता है एडोनिस में एक बार चेक करता हूँ मैं। नहीं वास्तव में नहीं है, पता नहीं कहाँ से आया, क्या है देखना सर? पड़ेगा। अनकॉन्शियसनेस अवेयरनेस ऑफ सराउंडिंग ऐसे करके सर, अनकॉन्शियसनेस अवेयरनेस ऑफ सराउंडिंग विथ सिंगल मेडिसिन कोकुलस। सर इसमें तो सिंगल है कॉक्यूलस। हाँ, तब ये लगता है कहीं कुछ मिस्टेक हुआ है। कहाँ से आया फिर ये मेरे में? ठीक है, उसको मैं एक बार देखता हूं मैं, या तो कहीं मिस्टेक से आया है या कुछ है, कुछ तो बात है। किसी में होगा सर, देखिएगा कहीं ना कहीं देखना जरूर पड़ेगा। इरिडियम मेटालिकम शायद गोल्ड सीरीज को बिलोंग करता है ना? जहां तक बिलोंग्स टू द गोल्ड सीरीज ऑफ ब्राउन। हाँ बोलिए सर, मतलब प्लेटिना के बगल में कह रही थी 77। हाँ, between osmium and to its left and platina to its right। इसके बारे में जान डॉक्टर NM चौधरी जो लिखते हैं, एक बहुत अच्छा लिखा उन्होंने कि इट इज अ मेटल ऑफ वेरी हाई स्पेसिफिक ग्रेविटी एंड इज फाउंड इन कॉम्बिनेशन विद प्लैटिनम इन प्लैटिना ओर। इट इज सपोज टू बी गुड स्पेसिफिक फॉर एनीमिया by reason of its capacity to increase red blood corpuscles। तो इरिडियम एनीमिया की बहुत अच्छी मेडिसिन है और ब्लड की कणिकाओं को बढ़ाता भी है, एंड इट हैज आल्सो बीन रिकमेंडेड इन इंजेक्शन आफ्टर एनी सीरियस डिजीज एंड सच it is similar to the China and neurocerosis। It has many rubric like delusion beautiful, delusion enlarged body, delusion superiority of।
लेकिन ईगो में नहीं है। यही प्लेटिना से ये अलग हो जाती है कि बहुत सारी प्लेटिना के साथ साथ होने के कारण बहुत सारी चीजों में ये मिलेगी, लेकिन ईगो बोल के नहीं, इतनी हंसमुख खुशमिजाज, किसी से भी मिलना जुलना, ये जो है प्लेटिना को थोड़ा सा गंभीर रहेगा, थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करता है। ईडियम कोई डिस्टेंस मेंटेन नहीं करता, बहुत ज्यादा अफेक्शनेट होता है, सबसे घुलना मिलना इसका नेचर होता है। तो यहाँ ये प्लेटिना से अलग हो जाता है। और अडेप्टेशन भी देखा जाए ना तो ये बहुत ज्यादा स्पॉन्जिया, नट्समोनिका, वैनिला के बहुत क्लोज चलता है। तो इसको हम लोग फिर कभी एक्सप्लोर भी करेंगे इस रेमेडी को। अभी विदा लेने का टाइम हो गया है। इसको जैसे ही इसको जो चाहिए वो मिलना होता है, वो आयन मौके पे किसी और को दिया जाता है। ऐसा आइरिडियम मेट का केस में नहीं देखा था। हाँ, थोड़ा सा बताया ना मादी मतलब इसके बारे में। मतलब समझो एक बंदा है जो बहुत सालों से जॉब कर रहा है, उसका इंक्रीमेंट का टाइम आ गया है और आयन मौके पे उसके जूनियर को वो इंक्रीमेंट मिल जाता है, तब उसको जो गुस्सा आता है ना, उसमें आइरिडियम मेट ज्यादा आता है। ये उसकी स्टोरी रहती है आइरिडियम मेट की। सर ने भी, मेरे ख्याल से सर ने लिया था, महेश सर ने एक बार बताया था, ढूंढना पड़ेगा थोड़ा। आइरिडियम मेट की ये कहानी होती है, जैसे ही उसको मिलने वाली थी चीज वो नहीं मिल पाती है और दूसरे को मौका मिल जाता है तो इसको गुस्सा आता है। यस। रूब्रिक्स वाइज थोड़ा सा जर्नी देखेंगे तो मिल जाएगा सर। ये हमको देखना पड़ेगा। देखा ना इसको, इरिडियम के एंगर किस कारण ऐसे एक केस में मैंने पढ़ा भी था। इसमें एलिमेंट्स ऑफ एंगर, मेंटल एंड इमोशनल कॉन्सिक्वेंसेस। मेरे ख्याल से वो स्पेस डिजायर वाली रेमेडी है ना, सिंगल है ना उसमें, स्पेस डिजायर में एरिडियम मेट। हाँ, स्पेस डिजायर फॉर में 17 रेमेडी आ गई अभी। और यहाँ पर पहले तो स्पेस देखो, सिंथेसिस में स्पेस डिजायर फॉर में सिंगल थी आइरिडियम मेट। हाँ, इसकी अपनी स्पेस चाहिए, उसकी खुद की स्पेस चाहिए रहती है, जो इसे मिल नहीं रही है। और एक और रूब्रिक है स्पेस कॉन्ट्रैक्शन ऑफ, यानी स्पेस जो बड़ा था कभी वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, धीरे धीरे कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है उसमें। वहां पर 4 रेमेडी के साथ केवल है, ओनली 4 रेमेडीज आर देयर। बाकी सब एक साथ बेरिलियम है, एक दुनिया कुछ ऐसा नाम है। अभी तो बहुत बढ़ गए उसमें स्पेस डिजायर फॉर में, पहले एक सिंगल थी। हाँ, एक केयरसिंग वन सेल्फ मुझे पड़ रही है। हाँ, अपने कोई कैरेस्ट, हाँ वहां भी ये पड़ी हुई है। बहुत सारे रूबी से पड़ी है। इसके और भी कई केसेस है मेरे पास इरिडियम के, तो एक बार सारे केसेस को एक साथ ही 3-4 केसेस प्रेजेंट करेंगे, तब हमें ये रेमेडी अच्छे से समझ में आएगी। और मालिक सर आपके पास या आप लोगों के पास भी, किसी के पास भी इसके केसेस हो ना इस रेमेडी के? हाँ, मैं भी ढूंढता हूँ सर, कौन से ग्रुप में मैंने पढ़ा था वो ढूंढता हूँ और कॉपी करके जोड़ दूंगा फिर मैंने इसे कई केसेस में यूज किए हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो जब 4-5 केसेस जितने भी हैं मेरे, सबको एक साथ कंपाइल करेंगे तो इसकी पूरी फील आएगी, प्रैक्टिकल फील आएगी कि किस तरह से इस बिहेव करता है। अब एक रूब्रिक और है सर, डिल्यूजन कनेक्टेड विद एवरीथिंग टू, सभी चीजों से कनेक्ट रहना चाहती है, कनेक्ट रहना चाहती है। यस, वेरी नाइस। मतलब सभी से जुड़े रहते हैं, इसीलिए कहीं भी जाती तो जल्दी घुल मिल जाती है, किसी के लिए काम कर देती है। यस यस। तो ठीक है, अभी एंड करते हैं इसको। सो थैंक यू एवरीवन, ग्रेटिट्यूड। आप लोग सभी यहाँ आए और बहुत अच्छा इनपुट दिया। अच्छा, एक इस रेमेडी के बारे में और भी कुछ केसेस आएंगे बाद में, तो हम लोग जब शेयर करेंगे एक दूसरे से तो और अच्छा सीखेंगे। तो इसी के साथ इस बात समाप्त करते हैं। थैंक यू सर, धन्यवाद। लग ही रहा था कि कुछ होगा।